हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अर्चना है। आज मैं सर्दी जुकाम को जड़ से ख़त्म करने के लिए 4 तरह की होम रेमेडीज़ लेकर आई हूँ। गले में खराश और सीने में कफ, चाहे किसी भी मौसम में हो, चाहे कोरोना से हो या रेनी सीजन में हो, विंटर सीजन में हो या किसी भी मौसम में, अगर आपका गला ख़राब है, आपको खांसी जुकाम लगा हुआ है या सीने में कफ बैठा है, तो आप इस होम रेमेडीज़ को, इस नुस्खा को अपना सकते हैं, क्योंकि यह 100% सेफ़ है। जब भी हम लोगों को जुकाम लगता है तो हम इस होम रेमेडीज़ को अपनाते हैं। मैं अपने बच्चों को भी देती हूँ और ख़ुद भी खाती हूँ, तो इसलिए मैं गारंटी के साथ कह रही हूँ कि यह 100% सेफ़ है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप अपने घर में बुजुर्गों को भी दे सकते हैं, छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं, नवजात शिशु को भी दे सकते हैं और आप खुद भी ले सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है और हम किस तरह से इसे तैयार करेंगे और कौन कौन सी सावधानी बरतेंगे। सबसे पहला होम रेमेडीज़ है अदरक काली मिर्च को हनी के साथ पकाना। तो सबसे पहले हम 1 इंच अदरक ले लेंगे और 4 से 5 दाना काली मिर्च ले लेंगे। दोनों को अच्छी तरह से कुचल कर इसको तैयार कर लेंगे। अब हम लेंगे एक छोटा सा तड़का पैन और उसमें 1 चम्मच शहद डालेंगे। शहद डालकर गरम होने के लिए चढ़ाएंगे। शहद जब हल्का गरम हो जाए तब हम इसमें कूटा हुआ यानी कि कुचला हुआ अदरक और काली मिर्च इसमें डालेंगे। अगर मात्रा इसकी ज़्यादा हो तो रख ले, दूसरे टाइम भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन एक टाइम में आपको आधा चम्मच ही खाना है। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि एक टाइम में बहुत ज़्यादा नहीं खाना है। और इस नुस्खा को आप दिन में 3 बार ले सकते हैं। ज़्यादा जुकाम हो तो दिन में 3 बार लें और हल्का जुकाम हो तो दिन में 2 बार लें। हनी के साथ हल्का सा इसे गरम करना है। ध्यान रखें, इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, हल्का सा गरम करना है। जैसे आपको लगे कि हनी और अदरक दोनों उबलने लगा है तो गैस ऑफ कर दें। इसके बाद आप इसे थोड़ा सा ठंडा करें। हल्का सा जब गुनगुना रहेगा तब आप आधा चम्मच एक बार में खा लें। ध्यान रखें कि गरम गरम ही खाएं। गरम गरम गले में आपको आराम मिलेगा, लेकिन इतना गर्म ना हो कि आपका गला जल जाए, तो इसीलिए सावधानी पूर्वक इसे इंटेक करें। अब हमारा दूसरा नुस्खा है छोटे बच्चे और नवजात शिशु के लिए, जो चीज़ों को चबाकर नहीं खा सकते हैं या अदरक को नहीं खा सकते हैं, उनके लिए हम केवल रस से तैयार करेंगे। तो 1 इंच अदरक ले लेंगे और इसे हम अच्छी तरह से कुचल देंगे। इसे कुचलने के बाद इसका हमें रस चाहिए, तो एक कपड़ा में डालकर इसका रस निकाल लेंगे। तो यहाँ पर लेंगे हम 1 चम्मच शहद और 1 से 2 चुटकी काली मिर्च का पाउडर। आधा चम्मच अदरक का रस। तीनों को अच्छी तरह से मिक्स करके इसे पकने के लिए चढ़ाएंगे। यह जब हल्का उबलने लगेगा तब हम गैस ऑफ कर देंगे और इसे हल्का ठंडा होने देंगे। जब गुनगुना रहेगा तभी हम बच्चे को खिला देंगे। 4 से 5 साल के बच्चों को एक टाइम में आप आधा चम्मच खिला सकते हैं, और अगर 2 साल से नीचे का बच्चा है तो आप 1/4 चम्मच खिला सकते हैं। यह पूरी तरह से सुरक्षित है। हमारा तीसरा होम रेमेडीज़ है राई के साथ। इसमें हम राई
काली मिर्च और शहद तीनों का इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले हम 1 चम्मच राई को भून लेंगे, रोस्ट कर लेंगे। इसमें तेल नहीं डालना है, विदाउट तेल ही इसे रोस्ट करेंगे। तो राई को भूनने के लिए एक तड़का पैन ले लेंगे और इसमें 1 चम्मच राई डाल देंगे। अब हम इसे धीमी आंच पर गरम करेंगे और लगातार चलाते रहेंगे। इससे यह चटकने लगेगा और जब आपको लगे कि आधा से ज़्यादा चटक चुका है तब आप इसका गैस ऑफ कर दें। गैस ऑफ करने के बाद थोड़ी देर तक और चलाएं ताकि इसके हीट से बचा हुआ दाना भी चटक जाए। इसके बाद आपको इसे एक प्लेट में निकाल लेना है और इसे हल्का ठंडा होने देना है। जब हल्का ठंडा हो जाए तब आपको इसे कूटकर इसका पाउडर तैयार करना है। तो एक इनाम दस्तान ले लेंगे या फिर आप सिलबट्टे पर भी पीस सकते हैं या किसी पत्थर से या चकला बेलन से भी आप इसे मसलकर इसका पाउडर तैयार कर सकते हैं। तो मैंने एक इनाम दस्तान ले लिया है। इस तरह से इसमें डालकर इसका पाउडर तैयार करेंगे। इसका पाउडर तैयार हो चुका है। तो अब हमें लेना है तड़का पैन में 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच पिसा हुआ राई। दोनों को मिक्स करेंगे और 1/4 चम्मच काली मिर्च का पाउडर, इन तीनों को डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। यह मिक्स हो चुका है। अब हम इसे चलते हैं पकाने के लिए। पकाने का वही प्रोसेसिंग है कि इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। जब आपको लगे कि यह उबलने लगा है तो गैस ऑफ कर देना है और इसे हल्का ठंडा करें और गुनगुना ही बच्चों को खिलाएं या खुद खाएं। या आधा चम्मच से 1 चम्मच, अगर बड़े लोग खा रहे हैं तो 1 चम्मच ले सकते हैं और अगर छोटे बच्चों को देना है तो आधा चम्मच देना है। या 2 साल से नीचे का बच्चा है तो आप ये 1/4 चम्मच दें। हमारा चौथा होम रेमेडीज है लौंग के साथ। लौंग, काली मिर्च, अदरक और शहद, इन चारों को मिक्स करके इसको तैयार करेंगे। 1 इंच अदरक को कुचल लेंगे और उससे आधा चम्मच रस निकाल लेंगे। इसके बाद हमें लेना है 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर और 1/4 चम्मच लौंग का पाउडर। इन दोनों चीज़ों को इसमें डाल देंगे। इन दोनों चीज़ों को इसमें डालने के बाद हम 1 चम्मच शहद लेंगे। शहद भी इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से मिला देंगे। अब हम चलेंगे गरम करने के लिए। गरम होने के लिए गैस ऑन करेंगे, लो फ्लेम पर इसे गरम करेंगे। जैसे ही एक बार उबलने लगेगा तो गैस ऑफ कर देंगे। हर बार के तरह इसे भी हल्का ठंडा करेंगे और जब यह हल्का गुनगुना रहेगा तभी बच्चों को खिलाएंगे। तो अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो, काम का लगे, तो इस वीडियो को लाइक करें और लेटेस्ट टॉपिक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।